इतनी सारी गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी आज इस लकड़ी की खंबा से टकराकर भगवान के पास चली जाएगी? आओ आगे देखते हैं। मुझे तो लगता है यही वह चोरों का बस है जो आज भगवान के पास चली जाएगी। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। चोरों का बस तो भगवान के पास चली गई।